हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप आप लोग अच्छे ही होंगे। आप सबका स्वागत है पूनम की रसोई में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं एक खांसी की एकदम रामबाण दवाई। जो आजकल मौसम चेंज हो रहा है दोस्तों, तो खांसी जुकाम तो नॉर्मली हो जाता है। तो हम अपने रसोई का किचन का एक सामान लेंगे, जिससे कि जो नॉर्मली हमारे किचन में होता ही है, बाहर से लाना नहीं पड़ेगा आपको। तो काली मिर्च लिया हमने, अजवाइन लिया है और अदरक लिया है, छोटी इलायची लिया है और उसको हम पीस लेंगे मिक्सर जार में। पीस के बस उसको रख लेंगे और अदरक को हम अलग से पीसेंगे। इसको हमने निकाल लिया है पीस के, तो उसी जार में हम अदरक का पेस्ट बनाएंगे। अदरक हमने छील के धो के काट लिया है और उसमें अब हमने पानी डाल दिया है। उसको हम महीन बारीक एकदम पेस्ट बना लेंगे। और देखो हमारा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। और इसको भी हम निकाल लेंगे। इसको हम निकाल के अब हमने कढ़ाई में सरसों का तेल डाला हुआ है और उसमें हमने अदरक डाल के पूरा भून लेना है अच्छी तरह से। भून के इसको उसमें हमने हल्दी भी डालनी है, फिर उससे हल्दी से हमारा जैसे खांसी जुकाम होता है तो गला छिल जाता है, कट जाता है, अंदर से ऐसे घाव सा बन जाता है। तो इससे हमें काफ़ी राहत मिलेगी हल्दी डालने से। फिर हमने जो मसाला तैयार किया था वो हम इसमें मिला देंगे। इसको भी हम थोड़ा सा भूंज लेंगे अच्छी तरह से। भूंजने के बाद में इसको हम इसमें पानी डालेंगे। तो हम इसमें 2-3 गिलास पानी डालेंगे और फिर इसको हम पकाएंगे। और उसी टाइम हम गुड़ भी डाल देंगे। अभी हम पानी के साथ साथ गुड़ भी डाल देंगे इसमें, तो गुड़ हमारा घुल जाएगा। इसको बारीक करने की कोई ज़रूरत है नहीं, आपको ऐसे डाल दो। तो देखो हमारा पक रहा है, थोड़ा थोड़ा गुड़ भी घुलने लग गया है। और इसको हम अच्छी तरह से पकाना है जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। जितना पकाएंगे उतना ही अच्छा ये बनेगा पेस्ट। तो इसको हम अच्छी तरह से पकाएंगे। आजकल का मौसम देख ही रहे हो कैसे हो रहा है। खांसी हर एक किसी को हो जाता है, बच्चे को भी हो जाता है, बड़े को भी हो जाता है। तो इसको हम पकाते हुए पका लेंगे अच्छी तरह से। और इसको हम बच्चे को आप 1 चम्मच दीजिए और बड़े 2-3 चम्मच खा सकते हैं। और मीठा होता है ये, इतना वो नहीं है, बहुत स्वाद लगता है खाने में। बनाएंगे आप तो ज़रूर खा के देखिएगा कैसा लगता है। बहुत स्वाद बनता है, गुड़ डाला हुआ है ना इसमें और अदरक भी डाला हुआ है, थोड़ा सा तीखा लगेगा आपको। और इसको अच्छे से गाढ़ा, देखो हमारा पेस्ट हो चुका है। अब इसको हम निकालेंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करके ज़रूर जाइएगा। आप सब भूल जाते हैं, देख लेते वीडियो और लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। और देखिए हमारा तैयार हो गया मिक्सचर। इसको हम भर के रख देंगे डोलू में या फिर डब्बे में, किसी में भी आप भर के रख सकते हो। मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाती रहूँगी। तब तक के लिए जय राम।